वही का पानी छोड़ दे तेल फंस गई तेल पाइप पाइप फंस गई है मोबिल तक कभी पलटी करो कि चाहे कि एकदम से उजर हो गई कोनो बात नहीं के पलटे फिर से चालू कर हो बबलुआ बढ़िया चलावे ना इंजन अच्छा तब मोबिल उनके खूबे फेंकले वही खचर खचर कोनो बात नहीं थे बटे ये बात पानी ना